हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। बहुत दिन हो गए मेरा कोई वीडियो नहीं आया। एक्चुअली थोड़ा मुझे थ्रोट इन्फेक्शन हो गया, कोल्ड कफ हो गया। ये थोड़ा सीज़न ऐसा है बारिश का, इस टाइम पे बहुत ही जल्दी हम लोगों को वायरल फ्लू हो जाता है या कोल्ड कफ बहुत जल्दी हो जाता है। तो सबसे पहला एक ही काम, हर आदमी एक ही काम करता है कि डॉक्टर के पास भागते हैं, डॉक्टर के पास चलते हैं, दवाई लेते हैं। तो डॉक्टर कुछ हद तक आपको ठीक तो कर देता है, बट बहुत सारी चीज़ें हैं जो नेचुरल हमारे पास हैं और हम अगर उसे लेते हैं तो बहुत ही अच्छी इम्प्रूवमेंट मिलती है। मैं अब खाली बैठे बैठे क्या करूं, मेरे को तो अब जब से कुकिंग का शौक़ हुआ है तो अब मैं बीमार हूँ फिर भी मुझे लग रहा है कि मैं कुछ ना कुछ बना ही लूँ। पर जब मैंने जो ये नेचुरल रामबाण ढूंढा है या ऑलरेडी लोग यूज़ कर रहे हैं, मैं सोच रहा हूँ आपके साथ शेयर करूँ। बहुत ही अच्छा रामबाण नुस्खा है ये। आपको बहुत ही इमीडिएट और बहुत ही जल्दी कफ से, कोल्ड से ये रिलीफ दिलाएगा। एक ही इशू है कि वेज वालों के लिए नहीं है, ये है चिकन सूप। इसमें कुछ मैं ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं यूज़ करूँगा, बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स हम इसे यूज़ करेंगे। मैं आपके साथ अब शेयर करता हूँ। मैं ले रहा हूँ जिंजर यानी अदरक का एक टुकड़ा। जिंजर एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं इसके अंदर, जिससे हमारे थ्रोट को बहुत ही जल्दी आराम मिलता है, उसकी सोरनेस को ये कम कर देती है। सेम वे में गार्लिक यानी लहसुन, इसमें भी एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती हैं, जिससे कि हमारे कफ को बहुत ही ईजीनेस हो जाती है, बहुत ही रिलीफ मिलता है इससे। मैं बात करता हूँ ग्रीन चिली की। ग्रीन चिली में एक एलिमेंट होता है कैप्साइसिन, जो कि हमारे कफ और कोल्ड को बहुत रिलीफ दिलाता है। आपको डिटेल अगर मैं यहाँ पे बताने लग जाऊँगा तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो आप पढ़ सकते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर अपने गार्लिक और जिंजर इन दोनों को क्रश कर लूँगा। गार्लिक को हमेशा क्रश करके यूज़ करना। इसके अंदर एक एलिमेंट होता है लाइसिन, जो कि एक एंजाइम्स होता है, वो तभी रिलीज होता है जब हम इसे क्रश करते हैं। तो मैं इसे कुकर में बनाऊंगा। ये मैंने 250 ग्राम चिकन ले लिया और इसमें मैं गार्लिक, चिली सब ऐड ऑन कर दूँगा। अब हम इसमें वाटर डाल देंगे। 250 ग्राम चिकन लिया, उसमें अप्रॉक्सीमेटली 500 ml पानी डाल दिया है और नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। और हम अपना गैस ऑन कर लेते हैं। चार से 5 विसल हम दिलवाएंगे इसकी, उसके बाद हमारा चिकन पक जाएगा सूप के लिए। अब ये मेरा चिकन कुक हो गया। अब हम इसे अपने चिकन बाउल में डाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कि ये गला है कि नहीं। ये देखिए एकदम सॉफ्ट हो गया ये, तो यानी कि मेरा चिकन अच्छे से गल गया और मेरा चिकन सूप रेडी है। अब मैं इसमें ऐड करूँगा ब्लैक पेपर पाउडर 1 चुटकी, और थोड़ा सा मैं यूज़ कर रहा हूँ गाय का देसी घी। ये हमारे जुखाम में, कफ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। थोड़ा सा इसमें डालेंगे हम गाय का देसी घी। और इसकी जो मेन खासियत है वो ये है कि आपने इसको गर्म ऐसे हॉट कंडीशन में पीना है, कफ सब दूर कर देगा। बहुत ही ज़बरदस्त रामबाण है ये। आपको अगर ठंड लग रही हो, जुकाम हो रहा हो, कफ हो रहा हो, आप ये गर्मा गर्म सूप पीना है, बस आपको ये ध्यान रखना। चलिए गाइस, एंजॉय कीजिए मेरा रामबाण और मुझे बताइए
कैसे लगा आपको मेरा ये वीडियो। थैंक यू।